हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ये मैंने वास कंपनी का 100+100 वॉट का असेंबल किया हुआ बोर्ड ख़रीदा है, जो इस तरह से आता है। और हीट सिंक मुझे सेपरेट बाय करके मुझे लगाना पड़ा, हीट सिंक के साथ में नहीं आता। और इस तरह से ये 4 कैपेसिटर आते हैं उसके अंदर लगाए हुए, ऐसे कंप्लीट बनाया हुआ ये असेंबल किया हुआ मैंने ख़रीदा है। और उसकी प्राइस तो उनकी वेबसाइट पर जाके आप देख सकते हैं। और उसमें ये 2 LED लाइट की भी सुविधा अच्छी है, जिससे पता चलता है कि ये चालू है या बंद है। ऐसे LED लाइट वाला बहुत कम एम्पलीफायर आता है। और ये बहुत बड़ा उसमें रेक्टिफायर भी उसमें दिया हुआ है, जो आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा रेक्टिफायर भी दिया हुआ है। और दूसरा तो उसमें कोई थोड़ा चेंज है, वो उन्होंने मुझे बताया था कि जो उनका 100 वॉट वाला जो सेपरेट आता है वो बेसिक होता है, उसमें उन्होंने थोड़ा ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया हुआ है, ऐसा उन्होंने मुझे बताया था। लेकिन क्या इम्प्रूवमेंट है वो मुझे पता नहीं चलता, तो उसमें और इसमें क्या फ़र्क है वो पता नहीं है। लेकिन ये दोनों साथ में हैं, इसलिए अच्छा है कि कोई सेपरेट कनेक्शन उसका नहीं करना पड़ता, इसलिए वो बहुत अच्छी बात वो है। और दोस्तों, वो मैंने ये आप देख रहे हैं 24024 6 एम्पियर के ट्रांसफार्मर पर उसको डायरेक्ट उसमें पावर देने की सुविधा है, इसलिए प्लस माइनस का कोई झंझट नहीं है उसमें। और दोस्तों, दूसरी अच्छी बात उसमें ये है, अगर आपको उसमें से 24024 का प्लस माइनस वाला पावर लेना है तो आप ये एडाप्टर से आप ले सकते हैं। उसमें अगर देंगे तो आपको 24024 प्लस माइनस का सेपरेट सप्लाई यहाँ से मिल जाएगा। ये बहुत अच्छी सुविधा उन्होंने दी है। और ये हीट सिंक भी मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, करीबन बहुत सारे पैसे दिए हुए थे, पता भी नहीं, करीबन 500-600 रुपया हीट सिंक का मैंने दिया था, बहुत टाइम पहले पड़ा था, तो इसलिए मैंने उसको उसमें यूज़ कर लिया। दोस्तों, ये बोर्ड बिल्कुल गर्म नहीं होता, उसमें बिल्कुल हमिंग नहीं है और टोटली क्वाइट है और क्लीन साउंड है दोस्तों उसका। तो बस यही दोस्तों वीडियो था। तो मैं उसको उसकी कंपनी का, जो ये वास कंपनी का है, उनका वास और ट्रबल का जो बोर्ड आता है, ये वाला 600 रुपये 600-650 रुपये वाला आता है, वो बोर्ड मैंने इस बक्से के अंदर कैबिनेट के अंदर फिट कर दिया है। वही बोर्ड है जिसका वीडियो भी मैं रखने वाला हूँ। तो अभी मैं उसको उनके बास और बीटी बोर्ड के ऊपर उसको चला के आपको उसका साउंड टेस्ट करवाऊँगा। और ये मेरे 2 स्पीकर है, वही 70 वॉट 70 RMS के हैं, वो MCM कंपनी के हैं 8 इंच के। और उसमें क्रॉस ओवर भी लगाया हुआ और ट्विटर भी लगाया है, उसके ऊपर आपको मैं टेस्ट करके उसको सुनाऊंगा। तो दोस्तों, मैं अभी उसका साउंड चालू करता हूं। तो दोस्तों, ये बोर्ड आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मुझे ऐसा ही चाहिए था, इसलिए मैंने उनको बोला था कि सब असेंबल किया हुआ कंप्लीट मुझे चाहिए। और हीट सिंक, एक हीट सिंक में सब आ गया, ये अच्छी बात है। और सारा इम्प्रूवमेंट किया हुआ है, जो अपने जो सेपरेट आता है उससे तो ये बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया हुआ मुझे लगता है। और ये 2 छोटे पोटेंशियोमीटर भी दिए हैं, उससे अगर आप ज़्यादा वोल्ट गेन लेना चाहते हैं तो आप उससे ले सकते हैं। ये 24024 का कन्वर्टर है, ये 2 स्पीकर के ग्राउंड वायर है, स्पीकर का राइट का वायर है, स्पीकर का लेफ्ट का वायर है, और कुछ प्लग एंड प्ले टोटली कनेक्शन उसमें बनाया हुआ है दोस्तों। तो अभी मैं उसको ऑन करके आपको उसका साउंड टेस्ट उनके बास ट्रबल के बोर्ड पे आपको सुनाता हूँ।
दोस्तों यही साउंड टेस्ट था। 3-4 सॉन्ग मैं आपको सुना लिया। जो आपको आइडिया लेना वो आइडिया आप लेना। मुझे तो ये बहुत बहुत अच्छा लगा कि अभी उसके बाद मैं जो भी एम्पलीफायर बनाऊंगा तो कैबिनेट में सिर्फ एम्पलीफायर ही लगाऊंगा और उसका बास ट्रबल में सेपरेट ही लगाऊंगा। बास ट्रबल लगाना सिंपल है। जो एम्पलीफायर में जो ऑडियो इन जाता है ये यहाँ से ऑडियो आउट है और सेलफोन का इसमें मैंने ऑडियो इन लगा दिया है। बस इतना ही करना है। उसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है। तो दोस्तों यही वीडियो था। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।